देखो मेरे को रहते हुए यहाँ पर 11 साल हो गए, पर मेरे को आज पता चला है यहाँ पे गोल्डन एरोप्लेन भी है। तो वैसे मैंने ऑनलाइन बाय तो कर लिया, सब चलते हैं उसकी लोकेशन पे। अपनी सुपर बाइक को भगाते हुए मैं आ चुका हूँ यहाँ, और ये बता रहे हैं कि मेरे को एयरपोर्ट पे जाना है। और चलते हैं, गाड़ी को लगा दी मैंने साइड में और उड़ाने लग गया एरोप्लेन। मेरे को ऐसे आता तो नहीं है, तब भी चलो उड़ा ही लेते हैं एरोप्लेन। भाई मुझे डर लग रहा है, कैसे उड़ाते नहीं, मेरे को समझ